हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताऊंगा यार, देखो ये आप सुन सकते हो पीछे बहुत ज़्यादा पटाखे फुट रहे हैं। आज दिवाली है, कल मैं कहीं काम से गया हुआ है तो इस वजह से मैं केज नहीं बना पाया। एक मैंने नया केज बनाया है, मैं इनको उसमें शिफ्ट करूँगा और अपने दूसरे कमरे में लेके जाऊँगा। और ये मेरा बिल्कुल मेन रोड का घर है और बाकी मैंने प्लास्टिक लगा दी है। बाकी प्रदूषण तो देखो होगा, पटाखे के आवाज़ से वैसे डरते बहुत हैं और बाकी बहुत ही ज़्यादा परेशानी हो रही है। और जो प्रदूषण होगा उससे हो सकता है इनकी जान भी चले जाए। तो अब हम इनको पकड़ेंगे और दूसरे केज के अंदर डालेंगे। दूसरे केज के डालने के बाद इसे एक कमरा है हमारा, वो बंद है मतलब, तो उसमें लेके जाऊंगा। थोड़ी बहुत हवा आती है बस, वहाँ पे भी आवाज़ आएगी पटाखों की। लेकिन जो प्रदूषण यहाँ पे आएगा ना, आप देख सकते हो मेरा केज बाहर है। अगर तो आपने मेरे केज की वीडियो नहीं देखी, मेरा केज किस तरीके का बना हुआ है, तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। और बाकी आई बटन के ऊपर भी आपको मिल जाएगी वो वीडियो, आप उसके ऊपर भी क्लिक करके देख सकते हो। तो दोस्तों अब अगर से आप मैंने केज कैसे बनाया है तो आप वो वीडियो देखना चाहते हो तो मुझे कमेंट करो, मैं वाली वीडियो भी जल्द से जल्द डाल दूँगा, ठीक है। और आज दिवाली का दिन है, मेन दिवाली का। हो सकता है ये वीडियो थोड़ी बहुत एक आध दिन लेट जाए। बाकी दिवाली के पटाखे तो देखो थोड़े बहुत चलते हैं 2-3 दिन, क्योंकि बहुत बंदे बहुत सारे पटाखे ले आते हैं तो प्रदूषण रहता है थोड़े दिन। तो यार भाई लोगों, एक बार यार प्रदूषण देखो तो यार अपने बर्ड्स को ज़रा सेफ रखो। आज कम से कम 5-6 दिन तक इसी तरीके से रहता है यार, हमारा सांस लेना मुश्किल हो रहा है। तो सोचो यार बर्ड्स का क्या हो रहा होगा। और ये देखो, ये आप एक बार मैं दिखाऊँ आपको, ये देखो गाइस, OMG कितना कितना खतरनाक वाला कोहरा है। कोहरा क्या, प्रदूषण है ये देखो सारा। दोस्तों देखो प्रदूषण हो रहा है। ये देखो लाइट दिखाऊं मैं आपको, ये लाइट भी देखो सही से नहीं दिखेगी, जबकि कैमरे का फोकस और कैमरा 1 नंबर का है मेरा। तो जब भी देख लो दोस्तों क्या हाल है, बहुत ज़्यादा प्रदूषण है। तो अपने बर्ड्स को ज़रा सेफ रखो, जितने भी आपके बर्ड्स हैं उनकी जान भी जा सकती है। जैसे मैंने करा है वैसे आप भी करो तो ये ठीक रहेगा। तो आप अपने बर्ड्स को बचा के रखें काफ़ी। तो दोस्तों चलो इनको पकड़ के सारे दूसरे केज में डाल देते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं सारे के सारे हमने पकड़ लिए अभी, और ये सारे बैठे हैं यहाँ पे। अभी इन्हें सामने वाले कमरे में शिफ्ट करके आएंगे। हाँ तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो हम एक कमरे में आ गए, सेफ रेट है, आप देख रहे हो काफ़ी आवाज़ भी गूंज रही है। और ये वो केज जो मैंने बनाया है आज, बिल्कुल आज बनाया है, कुछ देर पहले बनाया, क्योंकि कल मैं किसी काम से गया हुआ था, इससे पहले मुझे टाइम नहीं मिला। तो ये मैंने केज बनाया है, ये इसका काफ़ी बड़ा गेट है, गेट यहाँ पे बनाऊँगा। और अगर से आप देखना चाहते हो ये मैंने कैसे बनाया तो मैं आपको बिल्कुल बताऊँगा, आप मुझे कमेंट करो और मैं जल्द से जल्द उसकी वीडियो डालूँगा कि ये केज मैंने कैसे बनाया, कितने का बनाया। और दोस्तों एक बात मैं आपको बता दूं कि दोस्तों काफ़ी सस्ता है जो मार्केट में मिलता है उससे। और एक बार इसका साइज़ देखो, इस साइड आप खुद देख सकते हो कितने सारे बैठे हुए हैं, देख रहे हो ना आप, ये देखो इस साइड देखो, एक ये देखो चिपका बड़ा। तो टोटल 19 हैं, यानी कि 9 पेयर हैं। एक मादी फालतू है, वो मेरे दोस्त को चाहिए थी तो एक मादी फालतू है, बाकी चली जाएगी। बाकी मैं मेल फीमेल दोनों बराबर रखता हूँ। और दोस्तों सभी भाइयों को मेरी तरफ से हैप्पी दिवाली। और ये मैं ख़ास तौर पे देखो दिवाली के दिन ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। और आज दिवाली का दिन है तो काफ़ी प्रदूषण होगा बहुत ज़्यादा, जो हमें भी मतलब नुकसान दे सकता है, यानी कि हमें भी थोड़ी सांस लेने में प्रॉब्लम हो जाती है। तो यार ये भी चीज़ें जब भी इतने से बर्ड्स हैं तो भाइयों आप इनको सेवरेट करें। अब ये वीडियो देखो मैं करता हूँ पब्लिश स्टार्ट, अब देखते हैं कब तक जाती है, यानी कि पब्लिश कब तक होती है। ये मैंने नेट काफ़ी स्लो चलता है, कभी कभार तेज़ चलता है तो MB जल्दी ख़त्म हो जाती है, इस वजह से मैं आपको फुल HD कंटेंट भी नहीं दे पाता। और दोस्तों एक बात और बता दूं, मैं हर संडे अब मैं आऊँगा लाइव जामा मस्जिद पे, जो आप मेरे चैनल पे चेक कर सकते हो। मैं जामा मस्जिद की वीडियोस डालता हूँ कि क्या रेट चल रहे हैं और क्या क्या आया है। तो उससे क्या फ़ायदा होगा कि आप लोगों को पता लग जाएगा कि क्या क्या आया है और आप आके ले सकते हो। तो ये मेरे ख्याल से आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो दोस्तों चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो, उसके साइड में जो बेल आइकन होगा उसके ऊपर भी क्लिक कर लो। उससे आप दोस्तों देखो आप क्या हो गया, उससे हमारा क्या फ़ायदा, हम क्यों करें।
दोस्तों देखो, जैसे मैं लाइव आऊँगा या फिर मैं कोई भी नई नई वीडियो डालूंगा तो आपके पास उसकी नोटिफिकेशन पहुँच जाएगी। और दोस्तों मेरी हर एक वीडियो पूरी देखे करो दोस्तों, क्योंकि मैं उसके अंदर काफ़ी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें बोलता हूँ जो कि आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होती है, ठीक है। लेकिन आप स्किप कर करके देखते हो तो आपकी परेशानियाँ होती हैं कई सारी। तो देखो वीडियोज़ के अंदर हल हो जाती हैं वो सारी, हो सकता जितना हो सकता है जितना बता सकता हूँ मैं, एक बार में बता देता हूँ मैं। और जो भी आपके सवाल देते हैं उसका भी बता दूं। और दोस्तों जामा मस्जिद संडे को लगती है मार्केट, और अदरवाइज़ शॉप्स खुलती हैं सातों के सातों दिन। बाकी कोई त्यौहार हो तो वो अलग बात है, बाकी सातों दिन खुलती है मार्केट। और बहुत सारे देखो यार, आप कमेंट करो मुझे, आप देख सकते हो कि मैं कमेंट के भी फुल रिप्लाई देता हूँ। जितना हो सकता है मैं उतना रिप्लाई देता हूँ उनका, और जितना जल्दी हो सकता है उतना जल्दी देता हूँ। और कुछ चीज़ मुझे टॉपिक इंटरेस्टेड लगता है तो मैं उसके ऊपर बहुत जल्दी वीडियो बनाता हूँ। तो दोस्तों मेरे चैनल को आप करो सब्सक्राइब, और इस वाली वीडियो के और हर एक वीडियो के वीडियो के नीचे करो कमेंट कि मैं किस टॉपिक पे वीडियो बनाऊँ। उस टॉपिक पे मैं जल्द से जल्द वीडियो बनाऊँगा जितनी जल्दी हो सकेगा। और कई भाइयों के शॉप्स के आ रहे तो भाई देखो मैंने शॉप की भी बनाई है, मैंने कबूतर की जो शॉप्स हैं वो भी जल्दी अपलोड करने वाला हूँ मैं। तो दोस्तों, और आपको हमारा चैनल पे भी आगे हर एक चीज़ मिलने वाली है, इनकी ब्रीडिंग या इनके अलावा पिजन्स हो गए, असील्स हो गए, असील मुर्गे। जिनको नहीं पता असील क्या होते हैं मैं बता दूं, असील मुर्गों का नाम है, जावा वावा ये सब मुर्गी के नाम है। और ये तोते, पहाड़ी तोते हो गए, अपने देसी, बजरी, अफ्रीकन गिरे, एग्जॉटिक जितने हो गए सब के बारे में बताऊंगा। तो आप चैनल को करो सब्सक्राइब, ताकि जब भी मैं नई नई वीडियो डालूँ आपके पास उसकी व्हाट्सएप की तरह नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया हमारी इस वीडियो को देखने के लिए। और दोस्तों अब आपसे एक दरख्वास्त है, अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे करिए लाइक और कमेंट, और अपने दोस्तों के साथ शेयर, ताकि उनको भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें पता लगते रहें और वो भी उनको भी कोई परेशानी ना हो ज़्यादा। तो दोस्तों चैनल को करिए सब्सक्राइब, उसके साइड में जो बेल आइकन है उसके ऊपर भी आप करिए क्लिक। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह।